सिरप पिलाओ, सिरप पिलाओ, मीठा मीठा, मीठा मीठा, नशे में दूध। हाँ, सिरप पिएगा बाबू, बाबू सिरप पिएगा, सिरप पिलाओ, सिरप पिलाओ, सिरप पिलाओ, वीड खिलाओ, वीड खिलाओ, सिरप पिलाओ। बस एक मुस्कान काफी, मुस्कान काफी। बाबू समझ जाता कि वीडियो बन रहा है तो फिर बस पकड़ लेता है। इन्फ्लुएंसर बनेगा, ब्लॉगर बनेगा, इन्फ्लुएंसर बनेगा। हाँ, ब्लॉगर बनेगा, ब्लॉगर बनेगा। हाँ, सिरप पिएगा, खांसी का सिरप पिएगा। सिरप के नाम पे इतना हंसने वाली बात है यार, क्या बात। हाँ, बताओ बताओ बताओ। टाटा कर दो, टाटा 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 टाटा। सिरप पिएगा बाबू, सिरप पिएगा, पिएगा सिरप। हाँ, पिलाओ इसको, सिरप पिलाओ, सिरप पिलाओ इसको, सिरप पिलाओ, पिलाओ सिरप, सिरप पिलाओ, खांसी का सिरप पिलाओ। हाँ हाँ, सिरप पिएगा, सिरप ला के दीजिए इसको। सिरप एंटीबायोटिक भी लाइए। पिलाओ बाबू को, बाबू को सिरप पिलाओ। खांसी उतर जाएगा ना तो बंद कीजिए गाइस।